हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मोनावीर लाइफस्टाइल। आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक शेयर कर रही हूँ जिसका नाम है बनाना मिल्क शेक। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। बच्चे वैसे तो दूध पीते नहीं हैं, पर बनाना मिल्क शेक अच्छे से पी लेते हैं, तो ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। इसके लिए मैंने लिया है एक मिक्सिंग जार, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ 2 कटे हुए केले। अब मैंने इसमें ऐड किया है 1.5 ग्लास दूध, दो चम्मच चीनी, कुछ आइस क्यूब्स। आप आइस क्यूब्स कम भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको कम ठंडा पीना पसंद हो। अब मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसे काफ़ी अच्छे से ब्लेंड करना है क्योंकि जो बनाना के चंक्स होते हैं वो अच्छे से मैश नहीं हो पाते हैं, इसलिए इसे अच्छे से ब्लेंड कीजिए ताकि वो अच्छे से मैश हो जाएं। देखिए बनाना शेक बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे ओपन करके देखेंगे। देखिए बिल्कुल थिक बन गया है, बनाना शेक बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम इसे 2 ग्लासेस में सर्व कर लेंगे। अब इसे थोड़ा सा और हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसमें कुछ क्रश्ड आलमंड्स ऐड किए हैं। आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अब इसे ठंडा ठंडा सर्व करें।